أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انٹرنیشنل کونسل آف آرٹس کینیڈا کی طرف سے آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں ہماری بہت ہی محترم اور معروف شاعرہ ممتاز شاعرہ ڈاکٹر حنا امرین طارق صاحبہ جن کا تعلق کینیڈا سے بھی ہے اور پاکستان سے بھی اور سعودی عرب میں بھی بہت عرصہ انہوں نے گزارا ہے اور اب بھی وہاں ایک گھر ان کا وہاں بھی ہے تو ماشاء اللہ یہ ہر جگہ جاتی ہیں آتی ہیں بہت خوبصورت لب و لہجے کی شاعرہ ہیں اور ابھی ان کی کتاب اجالے بانٹ دینا تم گزشتہ 2 سال قبل آئی ہے جس کی ایک بہت زبردست تقریب کراچی آرٹس کونسل میں ہوئی اور اس کے بعد سے ہی ہم نے دیکھا کہ ان کو جو پوری دنیا میں پذیرائی ملی ان کی اس کی کتاب کو ان کے کلام کو اور اس سے پہلے بھی لوگ ان کو سنتے رہے تھے لیکن ان کی ایک گوشہ نشینی تھی لیکن اس کتاب کے آنے کے بعد ان کو وہ بڑی دنیا میں جہاں جہاں یہ کتاب گئی ہے لوگوں نے ان کو بلایا ہے ابھی یہاں آئی ہوئی تھی میں بہت عرصے سے ان سے گزارش کر رہا تھا کہ ہمیں بھی کچھ وقت دیں لیکن ان کی اپنی مصروفیت تھی جس کی وجہ سے وقت نہیں دے پا رہی تھیں بہرحال اب یہ پاکستان جا رہی ہیں اور جانے سے پہلے انہوں نے ہمیں یہ وقت دیا تو اس مختصر وقت میں ہم نے اپنے کچھ دوستوں کو کچھ مہربان لوگوں کو درخواست کی جو تشریف لائیں ہمارے بہت ہی محترم کینیڈا کے بہت ہی معروف شاعر جناب خالد قریشی صاحب سے میں نے درخواست کی کہ آپ اگر ہمیں کچھ وقت دیں تو اس چھوٹی سی شیریں نشست ہے اس کی صدارت آپ فرمائیں تو آج کی اس نشست کی صدارت فرما رہے ہیں جناب خالد قریشی صاحب بہت معروف شاعر ہیں ممتاز شاعر ہیں 30-31 کتابیں تقریباً ان کی اب تک منظر عام پر آ چکی ہیں انگلش میں اردو میں اور اس سے پہلے بھی جہاں جہاں ہم نے ان کو سنا ہے بہت ان کو پذیرائی ملی ہے ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ان کی عزت کو اضافہ کرے ہماری آج کی اس تقریب کی مہمان خصوصی ڈاکٹر حنا امرین طارق ہیں اور صدارت فرما رہے ہیں ڈاکٹر خالد قریشی صاحب اسی طرح ہمارے درمیان موجود ہیں کینیڈا کے بہت معروف شاعر جن کو آپ مختلف قطعات فیس بک پر خاص طور پر سنتے ہوں گے جناب سلمان اطہر صاحب سلمان بھائی کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے ہیں اسی طرح ہمارے کفیل احمد صاحب ہیں بہت معروف شاعر ہیں یہاں کے وہ بھی تشریف لائے ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں ہماری بہت ہی محترم اور دنیا بھر میں مشاعرے پڑھتی ہیں محترمہ درخشاں صدیقی صاحبہ یہ بھی تشریف لائی ہیں میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بھی وقت نکالا اور تشریف لائی ہیں ہمارے بہت ہی محترم جناب چودھری مقصود صاحب پنجابی اور اردو کے بہت معروف شاعر ہیں آج ہمارے درمیان موجود ہیں ہماری درخواست پر آج آئے ہیں اپنی مصروفیت کو چھوڑ کے اسی طرح ہمارے میزبان بھی ہیں مہمان بھی ہیں عبدالحمید حمیدی صاحب بہت معروف شاعر ہیں اپنا ایک میگزین بھی انہوں نے ابھی شروع کیا ہے ماہنامہ اور بہت کامیابی سے ماشاء اللہ وہ شروع ہوا ہے ابتدا بہت اچھی ہے اپنا یوٹیوب چینل بھی چلاتے ہیں اور ایک اور جو بہت ایسا مستند نام ہے ایک نوجوان شاعر جناب آسٹن جاسر جن کے لیے میں نے جس سے بھی سنا اس نے مجھ سے کہا کہ آپ نے آسٹن جاسر صاحب کو بلایا یہ بہت اچھا کیا ہے تو یہ ان کی محبت ہے کہ تشریف لائے ہیں میں نے اس سے پہلے بھی ان کو زحمت دی تھی لیکن یہ کچھ اپنی مصروفیت کی وجہ سے نہیں آ سکے تھے آج تشریف لائے ہیں اسی طرح ہمارے جو سامعین میں دوست ایسے آئے ہیں میں ان تمام لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں شہزاد محمود صاحب ہمارے ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر نسیم اللہ صاحب ہیں عدیم صدیقی صاحب ہیں ہمارے بہت ہی محترم ہاشم تقوی صاحب ہیں ناصر علی صاحب ہیں مسیل صاحب ہیں سمیع اللہ صاحب ہیں میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے اور بلا تاخیر میرا خیال ہے میں جناب صدر کی اجازت سے چند شعر پیش کر دوں تاکہ ہم اس کو میں آپ کی اجازت سے چند دعائیہ شعر ہیں وہ پیش کرتا ہوں کہ تھاما ہے میں نے جو تیرے محبوب کا عالم تھاما ہے میں نے جو تیرے محبوب کا عالم رکھنا کرم سے اپنے میری ذات کا بھرم تھاما ہے میں نے جو تیرے محبوب کا عالم رکھنا کرم سے اپنے میری ذات کا بھرم اور جب بھی میں کوئی کام کروں اے میرے خدا جب بھی میں کوئی کام کروں اے میرے خدا اٹھے تیری رضا کے لیے میرا ہر قدم جب بھی میں کوئی کام کروں اے میرے خدا اٹھے تیری رضا کے لیے میرا ہر قدم اور رحمت سے تیری مجھ کو ملے ایسی کچھ عطا رحمت سے تیری مجھ کو ملے ایسی کچھ عطا مدحت تیرے حبیب کی کرتا رہوں رقم رحمت سے تیری مجھ کو ملے ایسی کچھ عطا
मिधत तेरे हबीब की करता रहूं रकम, और मैशर में जब हो सामना आका का ए करीम, मैशर में जब हो सामना आका का ए करीम, करना गुनाहगार के अहवाल पर करम, करना गुनाहगार के अहवाल पर करम, और आंखें हो जब भी बंद मेरी इस जहान में, आंखें हो जब भी बंद मेरी इस जहान में, हो सामने नजर के मेरे आपका हरम, आंखें हो जब भी बंद मेरी इस जहान में, आंखें हो जब भी बंद मेरी इस जहान में, हो सामने नजर के मेरे आपका हरम, और जिसमें तेरे हबीब के रहते हों सब गुलाम, जिसमें तेरे हबीब के रहते हों सब गुलाम, नासिर को रहमतों से अता करना वो इरम, जिसमें जिसमें तेरे हबीब के रहते हों सब गुलाम, जिसमें तेरे हबीब के रहते हों सब गुलाम, नासिर को रहमतों से अता करना वो इरम, थामा है मैंने जो तेरे महबूब का आलम, रखना करम से अपने मेरी जात का भाव। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जज़ाकअल्लाह। अब क्योंकि इस वक्त मसला ये है कि हमारे दरमियान जितने भी शुरा कराम मौजूद हैं सभी माशाल्लाह बहुत सीनियर और अपनी अपनी जगह एक नाम और मुकाम रखते हैं, इसलिए ये तो तकदीम और ताखीर का जो मसला है इसके लिए मैं पेशगी माजरत चाहता हूँ कि किसको मैं पहले बुलाऊँ किसको बाद में बुलाऊँ, तमाम ही लोग बहुत सीनियर हैं। तो मैं सबसे पहले गुजारिश करूँगा अपने बड़े भाई अपने बहुत ही मोहतरम जनाब मकसूद चौधरी साहब से। चौधरी मकसूद साहब कनाडा के बहुत मारूफ शायर हैं, उर्दू और पंजाबी में कहते हैं, और यहाँ के जितने हलके हैं उसमें मैंने देखा कि इनको बहुत पसीराई मिलती है इनके कलाम को भी। आज भी इनकी मसरूफियत बहुत ज़्यादा थी लेकिन मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मेरी दरख्वास्त पर तशरीफ लाएँ। मैं गुजारिश करूँगा जनाब मकसूद चौधरी साहब से कि वो तशरीफ लाएँ और अपना कलाम पेश करें। जनाब मकसूद चौधरी। शुक्रिया जनाब। शेख साहब आप फरमा रहे थे कि मैं पंजाबी भी बोलता हूँ और उर्दू भी, तो मुझे इजाजत है पंजाबी का? जी नहीं, अभी तो आपसे बात कर रहा हूँ जी, तो मैं आज सुनाया तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, फिर आपको समझ नहीं आएगी। ये अच्छा जी, पश्तो में मैं सुना तो सकता हूँ लेकिन इनको समझ नहीं आएगी। मैं सबको दर्शन जी आप मेरी छोटी बहन है, तो मैं आप सबके लिए अर्ज करता हूँ सिद्दीकी साहब आप भी पंजाबी का शुरू करता हूँ कि मुंह पावे गल ना निकले, मुंह पावे गल ना निकले होड़ तड़प के रह जाते ने, मुंह पावे गल ना निकले होड़ तड़प के रह जाते ने, कहने वाले दिल दियां गल्लां इंजे भी कह जाते ने। शुक्रिया जी। हर एक नू हर शै भी दिसदी, हर एक नू हर शै भी दिसदी, हुंदा फर्क निगाहां दा, आप कुछ सोच रहे हैं वो कुछ सोच रहे हैं, मैं खड़ा होके अपने आप को पता नहीं क्या समझ रहा हूं। हर एक नू हर शै भी दिसदी, हुंदा फर्क निगाहां दा, ए वेला ये जो घड़ियां है ए वेला अख झमकण दा, ते चक्कर सारा सावां दा। फिर पढ़ो जी, ये फिर पढ़ो। वाह वाह। हर एक नू हर शै भी दिसदी, हुंदा फर्क निगाहां दा, ए वेला अख झमकण दा, ते चक्कर सारा सावां दा। अगला बड़ा ही प्यारा है, खूबसूरत शेर है। ए वेला पल दो पल दा है, ए वेला पल दो पल दा है, पर छावां धुप्पा छावां दा। वाह वाह। ए वेला पल दो पल दा है, पर छावां धुप्पा छावां दा, बस एक दूजे नाल प्यार करो, ए कूड़ मकान फनावां दा, हम सब ने मर जाना। ए वेला पल दो पल दा है, पर छावां धुप्पा छावां दा, बस एक दूजे नाल प्यार करो, ए कूड़ मकान फनावां दा, गल करनी कसब कमाल बड़ा, गल करनी कसब कमाल बड़ा, कई माने यारो गल देने, हमीरी साहब जिन्ना भी सूरज तेज हो गए आखिर
परछावे टलते ने हुने टल जाने सोचा दे दीवे नहीं बुझते सोचा दे दीवे नहीं बुझते कागज के अखर जलते ने जो हरफ असी अज लिखांगे जो इस बेटी ने लिखे हुए हैं जो हरफ असी अज लिखांगे वो आवण वाली कल दे ने कई होछे वार शरीकां दे कई गैरत वाले ठलदे ने कई होछे वार शरीकां दे कई गैरत वाले ठलदे ने डॉक्टर साहब ते खुद माली कुर्बान होवे ते बूटे फलदे फुलदे ने फुल बन गए बेली खारन दे साडे विच बैठ के कुछ कह के बार जे कुछ कहंदे ने उन्हां वास्ते अर्ज करना वा के फुल बन गए बेली खारन दे विच आन परोपे हारां दे जुल्मां दे चर्चे मुकदे नहीं है ना बेटा हो जांदे विच बाजारां दे गैरां दे पत्थर भूल जांदे पर फुल नहीं भूलदे यारां दे ये सौदे हुंदे अंदरां दे ये सौदे हुंदे अंदरां दे सब टुटबज हुंदी नीतां दी तो आखिर में आ रहा हूं अच्छा पहली दफा आपने मुझे बुला लिया है तो मैं थोड़ा सा लंबा भी टाइम ले सकता हूँ इस दुनिया दे विच काफी है इस दुनिया दे विच काफी है जीवन दी गड्डी थक लेना आप हालात देख रहे हैं सारी दुनिया के कोरोना के भी देख रहे हैं सारा कुछ देख रहे हैं और आज भी उसी में है इस दुनिया दे विच काफी है जीवन दी गड्डी थक लेना और किधरे भी विकना पै जावे दूजे दी थां ते विक लेना कम जरफी भी की आदत है कम जरफी भी की आदत है ना बेटा समझ आ रही है कम जरफी भी की आदत है गल सुननी पेछा चक लेना कम जरफी भी की आदत है गल सुननी पेछा चक लेना ये कम नहीं हुंदा सजना दा चाड़ के पौड़ी खिंच लेना चाड़ के पौड़ी खिंच लेना पद किवें हयाती करना है पद किवें हयाती करना है वल कीड़ियां को नु सिख लेना इत्थे कोई नजर आ रही होगी मर्दां दा यही चल है बस कीती गल ते टिक जाना कल यार असा तो नहीं होना ना बेटा गल्लां साड़ियां लिख लेना लो जी मैं इससे फायदा उठा रहा हूं एक उर्दू पढ़ लूं क्या ख्याल है आज इजाजत है जी इजाजत है आपने जो पढ़ा उसी को हां वो मुश्किल रहेगा नहीं नहीं मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं मैं फिर कभी भी बोल सकता हूं जी अपने बुझा बुझा दिल वाला नहीं जनाब सॉरी जी मुझे आता तो जुबानी भी है जी कोई बात नहीं लग गया जी चलो हाँ जी मिल गया नहीं लग गया जी तो किवें लग गया दिल तोड़ के तो मिल गया कुछ चीज एक दिल है जी बेटा जी एक दिल है जो के बुझा बुझा एक दिल है जो के बुझा बुझा मुझे कह रहा है चला भैया यहाँ सारा शहर खजान का है तेरे बिन ये चमन उदास है तेरे हिजर फिराक का तो जिक्र किया तेरे हिजर फिराक का तो जिक्र किया तू तो हर घड़ी मेरे पास है तेरा वहम है यकीन अगर तेरा वहम है यकीन अगर तो यकीन तेरा क्यास है शुक्रिया जी तेरे हिजर फिराक का तो जिक्र किया तू तो हर घड़ी मेरे पास है तेरा वहम है यकीन अगर तो यकीन तेरा क्यास है न तलब मुझे किसी गैर की न बदन में खौफो हरास है तेरे प्यार में मेरी जाने जान जो दिया वो जख्म भी खास है न तलब मुझे किसी गैर की न बदन में खौफो हरास है जो तस्कीन रूह अता करे मुझे उस नजर की तलाश है जो सीधी राह पे निगाह दिल इस बावफा की तलाश है
जो तेरे दर पे झुका रहे, मुझे ऐसे सर की तलाश है। उसे खोऊंगा ना किसी तरह, उसे खोऊंगा ना किसी तरह, ये तो उम्र भर की तलाश है। तो हंसले गजले अगला शेर, हम बातें तो बहुत बहुत करते हैं, उसी पे है ना जी, जरा गौर करें। मैं तेरे हसारे बदन में हूं, मैं तेरे हसारे बदन में हूं, तुझे धड़कनों की खबर नहीं। मैं तेरे हसारे बदन में हूं, तुझे धड़कनों की खबर नहीं। फिर बता जरा मेरे दिल रुबा, तू कहां का नब्ज़ शनास है। ऐ सितमगरा, ऐ सितमगरा, ये तो फूल हैं, तेरा हिजर क्या, तेरी कैद क्या, तेरी याद ही के चिराग में शबे तीरगी मुझे रास है। वही सुबह शाम की बंदिशें, शेर साहब, वही सुबह शाम की बंदिशें, वही प्यार के ये सिलसिले, इसी हिजर में वही आस है। तेरे बिन ये चमन उदास है, तेरे बिन ये चमन उदास है। शुक्रिया जी, थैंक यू बेटा जी। मकसूद चौधरी साहब हमारे बहुत सीनियर शायर हैं, इनका ये मुकाम नहीं था, लेकिन एक तो इन्होंने मुझसे कहा था कि मुझे जल्दी जाना है, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि कुछ देर आप जितनी देर तक भी बैठ सकते हैं हमारे साथ बैठें, क्योंकि उनका तीन चार प्रोग्राम उनके पहले से थे, लेकिन मेरी दरख्वास्त पर तशरीफ लाए, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब आपका। हमारे एक और नौजवान शायर हमारे साथ मौजूद हैं, जो मुझे नहीं पता कि इससे पहले कहाँ उन्होंने मुशायरे पढ़ते रहे, लेकिन मैंने इनसे कहा है कि आज कुछ अपना कलाम हमें कम अज़ कम अता करें। मसील अहमद जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कुछ आप दो चार शेर तो कुछ कम से कम करें ना, है तो सर आपका भी तो पता लगे आप क्या हैं। जमील साहब ने पहले मुशायरा पढ़ा हुआ है, अस्सलाम वालेकुम। शोएब भाई ने मुझे ये मौका दिया सदारत नाब की खाकसार को, खाकसार तो कुछ भी चीज़ नहीं है, भाई के शायर हैं, पर खाकसार ने गज़ल लिखी है, और अगर पसंद ना आए तो माजरत, मगर अपने दिल का हाल है। और एक उम्मीद से एक छोटा सा शायर एक गजल पेश करता हूँ, उसका नाम है खिलौना। उसने तोड़ दिया मुझको खिलौना समझकर, उसने तोड़ दिया मुझको खिलौना समझकर, मैंने भुला दिया उसका बचपना समझकर, मैंने भुला दिया उसका बचपना समझकर, पर मुझे तोड़ने की सजा शायद उसे कम लगी, इसलिए उसने जला ही डाला मुझे रद्दी समझकर। मैं टूट रहा था धीरे धीरे हथेली पे उसका नाम लिखकर, मैं टूट रहा था धीरे धीरे हथेली पे उसका नाम लिखकर, और वो बिछड़ रहा था मुझसे किसी और का बनकर। मैं जीता रहा इस उम्मीद पे कि वो लौट आएगा, मैं जीता रहा इस उम्मीद पे कि वो लौट आएगा, और उम्र गुजर गई फकत उसका नाम लिख लिखकर। वो मोहब्बत में झुक ना सका मेरे लिए, मैं टूट के बिखरता रहा बस उसके लिए। वो मोहब्बत में झुक ना सका मेरे लिए, मैं टूट के बिखरता रहा बस उसके लिए। जिंदगी के हर मोड़ पर जिसे सहारा दिया, जिंदगी के हर मोड़ पर जिसे सहारा दिया, हुआ अंजाम ये कि हो गया दर बदर मैं उसके लिए, कि हो गया मैं दर बदर उसके लिए। गिरते हुए जो जरा संभला, गिरते हुए जो जरा संभला अश्कों की बरसात में, गिरते हुए जो जरा संभला अश्कों की बरसात में, तो याद आई सितम जरीफी उसकी हर बात में। न जाने किस बात की सजा दे रहा था मुझे, न जाने किस बात की सजा दे रहा था मुझे, कि जाते जाते छोड़ गया जख्मों की सौगात में। तुमने कहा था हम कभी ना जुदा होंगे, तुमने कहा था हम न कभी जुदा होंगे, न जानता था फासले इतने दरमियां होंगे। मैं खामोश हूं तेरे दिए हुए जख्मों पे, मैं खामोश हूं तेरे दिए हुए जख्मों पे, कहने को तो मेरे दिल में भी कई गिले होंगे,
कहने को तो मेरे दिल में भी कई गिले होंगे। हालात के सताए हुए हैं, किसी के रुलाए हुए हैं, उजाड़ के नशे मन मेरा वो किसी और का घर बसाए हुए हैं। जिंदगी बिताते गए, जो भी जख्म लगा सहते गए। जिंदगी बिताते गए, जो भी जख्म लगा सहते गए, और अपनी मंजिल की खातिर हर दर्द पीते गए। किसी को कुछ कहने के लिए अब रहा ही नहीं, किसी को कुछ कहने के लिए अब रहा ही नहीं, जिसे अपना हबीब समझा वो भी रकीब बनते गए, जिसे अपना हबीब समझा वो भी रकीब बनते गए। बस ये एक आखिरी मिसरा मैं पढ़ के इस पे खत्म करूंगा। है दुआ मसील की रब से, है दुआ मसील की रब से, न मिले दर्द किसी को हमसे, जब तक है सांसों का सफर जारी, जब तक है सांसों का सफर जारी, खुदा करे बस मुस्कुराहट मिले हमसे। माजरत चाहता हूँ। नहीं नहीं, बहुत अच्छा पढ़ा आपने, और पढ़ते रहिए मुशायरे, जब आप बैठेंगे ना लोगों में। मसील अहमद जमील साहब हमारे साथ कलाम शेयर कर रहे थे। इस वक्त हमारा ये मुशायरा यूट्यूब चैनल पर, आईसीए टीवी कनाडा के यूट्यूब चैनल पर लाइव है, और दुनिया भर में जो लोग देख रहे हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग देख रहे हैं। आपके कमेंट्स जो हैं वो हमारी रहनुमाई करेंगे, हमारी हौसला अफजाई करेंगे। और अब मैं गुजारिश करूंगा अपने एक बहुत ही मोहतरम मेहरबान दोस्त, आज के इस प्रोग्राम के मेज़बान भी हैं, मेहमान भी हैं, जनाब अब्दुल हमीद हमीदी साहब से। हमीदी साहब बहुत मारूफ शायर हैं, बेशुमार मुशायरे ऑर्गेनाइज करते हैं, कारवाने शेर व सुखन के नाम से एक तंजीम इनकी बहुत काम कर रही है, उर्दू अदब और पंजाबी अदब पर इनका बहुत बहुत काम है। अभी पिछले दिनों इन्होंने 2-3 मुशायरे बहुत अच्छे किए ऑनलाइन, मुशायरे में तो इनका इन्होंने रिकॉर्ड ही तोड़ दिया माशाल्लाह, इतने मुशायरे इन्होंने किए ऑनलाइन, तकरीबन हर हफ्ते दूसरे हफ्ते इनका एक मुशायरा होता था। अपना यूट्यूब चैनल चलाते हैं। मैं गुजारिश करूंगा जनाब अब्दुल हमीद हमीदी साहब से। मैं मुशायरा पढ़ने जा रहा हूँ, चूंकि दो का चलन है तो आपको दो बर्दाश्त करना पड़ेगा। नहीं, दो तो जरूरी है ना, तीन हो जाए तो नहीं भाई, दो के बगैर तो शायरी तसल्ली होती नहीं। चार किया लेकिन इजाजत ठीक है साहब, आप अपनी जगह बना लें। भाई जितना यहाँ ज्यादा पढ़ेंगे मेरा उतना कम हो जाएगा टाइम। नहीं नहीं नहीं, सदर का तो अपना हक है। जी जनाब वाला, तुम्हारी उठे नजर सुकून साथ चलने लगे, तुम्हारी उठे नजर सुकून साथ चलने लगे, उजाला नूर में ढल जाए आस बंधने लगे, उजाला नूर में ढल जाए आस बंधने लगे, हयाते नौ का संदेशा लिए चली आए, हयाते नौ का संदेशा लिए चली आए, किरण किरण से छूकर सलाम करने लगे, हयाते नौ का संदेशा लिए चले आए। ये दाद मिल रही है। किरण किरण से छूकर
सलाम करने लगे जो तेरी शोख हंसी फूलों को है छेड़ गई जो तेरी शोख हंसी फूलों को है छेड़ गई तो भंवरे कलियों को जाके गजल सुनाने लगे तो भंवरे कलियों को जाके गजल सुनाने लगे सबायों झूम के लहराई छूके तेरा बदन सबायों झूम के लहराई छूके तेरा बदन चमन के वासी तो नशे में लड़खड़ाने लगे चमन के वासी तो नशे में लड़खड़ाने लगे न जाने कब हुए हम मुब्तलाए इश्क तेरे न जाने कब हुए हम मुब्तलाए इश्क तेरे के सब को भूल के बस तुझको याद कर न जाने कब हुए हम मुब्तलाए इश्क तेरे के सब को भूल के बस तुझको याद करने लगे खुदा करे उन्हें ताबीर भी सुहाने मिले खुदा करे उन्हें ताबीर भी सुहाने मिले जो ख्वाब देखने में हम भी जमान लगे जो ख्वाब देखने में हम भी जमान लगे तुम्हारे शहर को देखा जो बाद सदियों के तुम्हारे शहर को देखा जो बाद सदियों के तो सारे लोग वहां के तेरे दीवाने लगे तो सारे लोग वहां के तेरे दीवाने लगे और मक्तार है हम अपने शहर में आए जो एक मुद्दत बाद हम अपने शहर में आए जो एक मुद्दत बाद कोई न अपना हमें देखा सब बेगाने लगे
तुम्हारी उठी नजर सुपी हो साथ चलने लगे उजाला नूर में ढल जाए आस बंधने लगे। एक तो अशार का समा ऊपर से इनकी आवाज और तरन्नुम से क्या बात किसकी वो ट्रैफल काफी दाद दे रही है। आपकी इजाजत से एक गजल और कोई लहर मुझे को जान दे कोई लहर मुझे को छान दे मुझे गर्दिशों से निकाल क्या बात दे क्या बात वाह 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 कोई लहर मुझे को छान दे कोई लहर मुझे को छान दे मुझे गर्दिशों से निकाल दे कोई लहर मुझे को छान दे किया रंगों में मुझे मुनकसिम किया रंगों में मुझे मुनकसिम मुझे फिर से नूर में ढाल दे किया रंगों में मुझे मुनकसिम मुझे फिर से नूर में ढाल दे दिल मुस्तरिब को सिवा करे दिल मुस्तरिब को सिवा करे मुझे ऐसे सुर और ताल दे कोई लहर मुझे को छान दे मेरा हर्फ हर्फ दमक उठे मेरा हर्फ हर्फ दमक उठे वो मताए हुस्न ख्याल दे कोई लहर मुझे को छाल दे मैं सहाब हूँ के हबाब हूँ मैं सहाब हूँ के हबाब हूँ मुझे रुख पे दरिया की डाल दे कोई लहर मुझे को उछाल दे जो नजर में हो तेरे मौत बर जो नजर में हो तेरी मौत बर मुझे ऐसा हुनर ख्याल दे तुझे देख लूं पस आईना तुझे देख लूं पस आईना मुझे ऐसी चश्म कमाल दे तुझे देख लूं पस आईना मुझे ऐसी चश्म कमाल दे तेरे गीत गाऊं मैं रात दिन तेरे गीत गाऊं मैं रात दिन मेरे रूह में वो धमाल दे आखिरी शेर है जो मैं करना चाहूं वो कर सकूं जो मैं करना चाहूं वो कर सकूं मुझे इस कदर माहो साल दे जो मैं करना चाहूं वो कर सकूं मुझे इस कदर माहो साल दे कोई लहर मुझे को छाल दे
मुझे गर्दिशों से निकाल दे, कोई लहर मुझको उछाल दे। साइंटिफिक गजल बोल गए, हर चीज जो है साइंटिफिकली ट्रू है। क्या बात, बहुत शुक्रिया अब्दुल हमीद हमीदी साहब, अपनी बहुत खूबसूरत आवाज में अपना खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। बस बहुत माजरत ये है कि हमारा प्रोग्राम चूंकि बहुत ताखिर से शुरू हुआ कुछ तब्दीली की वजह से, पर हम और बहुत ज्यादा तमाम लोगों को सुनते, वक्त की बहुत कमी रही। और जिस तरह से कहा हमारे कुरैशी साहब ने कि मुझे बहुत कम मिलेगा, तो ऐसी बात नहीं है, साहिब सदर को तो हमने बहुत अच्छी तरह सुनना है और मेहमान खसूसी का बहरहाल है ही उनके लिए, तो बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारा ये प्रोग्राम ICA TV कनाडा के YouTube चैनल पर लाइव है और इसी तरह इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स के फेसबुक पेज पर भी लाइव जा रहा है। तो जो लोग देख रहे हैं, मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं और बिला ताखिर गुजारिश करूंगा, कनाडा के एक और बहुत मारूफ शायर, बहुत मुमताज शायर, अपना एक नाम और मुकाम रखते हैं फेसबुक पर, अब भी इनकी बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और आज भी मैंने देखा, आज या कल एक बहुत खूबसूरत उनकी गजल थी, जनाब आसिम जासिर साहब आज हमारे दरमियान तशरीफ लाए हैं, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं गुजारिश करूंगा कि तशरीफ लाएं और अपना खूबसूरत कलाम पेश करें जनाब आसिम जासिर। अभी हाल ही में कराची गए थे, पाकिस्तान गए थे और पाकिस्तान में भी इनके लिए बड़े प्रोग्राम हुए, माशाल्लाह बहुत लोगों ने पजीराई की। जनाब आसिम जासिर इजाजत है डॉक्टर साहब, दो शेर और फिर गजल। आंख ये बोझल हो जाती है, सांस का जेरो बन जाता है, आंख ये बोझल हो जाती है, सांस का जेरो बन जाता है, मंजिल चाहे पास खड़ी हो, वक्त का धारा थम जाता है। तेज हवा की बात नहीं है, बात है सूखे पत्तों की, तेज हवा की बात नहीं है, बात है सूखे पत्तों की, जिसमें ज्यादा दर्द छुपा हो, शोर उसी का कम जाता है। तेज हवा की बात नहीं है, बात है सूखे पत्तों की, जिसमें ज्यादा दर्द छुपा हो, शोर उसी का कम जाता है। एक गजल, अधूरी शाम होगी, चांद पूरा हो चुका होगा, अधूरी शाम होगी, चांद पूरा हो चुका होगा, मगर यूं भी है कि एक शख्स तन्हा हो चुका होगा। खिजां के बाद पत्ते बर्फ की चादर में सोलेंगे, हवा गुजरेगी और खामोश रास्ता हो चुका होगा, दरख्तों पे कहां तक कौन किसके नाम काढ़ेंगे, दरख्तों पे कहां तक कौन किसके नाम काढ़ेंगे, न जाने कितने नामों का बुरादा हो चुका होगा, दरख्तों पे कहां तक कौन किसके नाम काढ़ेंगे, न जाने कितने नामों का बुरादा हो चुका होगा, शहर की चांदनी से कुछ उजाला हो भी जाए तो, शहर की चांदनी से कुछ उजाला हो भी जाए तो, मेरी रातों में चमकीला अंधेरा हो चुका होगा, ताल्लुक को बचाना भी बड़ा दुश्वार है, लेकिन हमारा है अभी जो अपना अपना हो चुका होगा, ताल्लुक को बचाना भी
बड़ा दुश्वार है, लेकिन हमारा है अभी जो अपना अपना हो चुका होगा। स्याह बादल बरस कर उसके काजल में फना होंगे, स्याह बादल बरस कर उसके काजल में फना होंगे, जो गहरा था जरा सा और गहरा हो चुका होगा। सरे बाजार जासिर और किसकी सांस टूटेगी, सरे बाजार जासिर और किसकी सांस टूटेगी, जसद लाने से पहले अपना गिरिया हो चुका होगा। सरे बाजार जासिर और किसकी सांस टूटेगी, जसद लाने से पहले अपना गिरिया हो चुका होगा। एक और गजल अगर इजाजत। तेरा ख्याल मगर है अकेलेपन के बगैर, तेरा ख्याल मगर है अकेलेपन के बगैर, दुखों से खुल के मिला हूं किसी दुखन के बगैर। तेरा ख्याल मगर है किसी, तेरा ख्याल मगर है अकेलेपन के बगैर, दुखों से खुल के मिला हूं किसी दुखन के बगैर, अब उसके लब के अजाबो सवाब क्या कहिए, अब उसके लब के अजाबो सवाब क्या कहिए, किसी गुलाब का छूना है बस चुभन के बगैर। अब उसके लब के अजाबो सवाब क्या कहिए, किसी गुलाब का छूना है बस चुभन के बगैर। स्वाज फिर उसी पल को तमाम करते हैं, स्वाज फिर उसी पल को तमाम करते हैं, जो वक्त बीत गया था तेरी लगन के बगैर। मेरे मिजाज की तलखी बढ़ा भी देता है, मेरे मिजाज की तलखी बढ़ा भी देता है, अंधेरा बढ़ सा गया है तेरी किरण के बगैर। ये हिजरतें भी किसी कर्ब की मकाफत हैं, ये हिजरतें भी किसी कर्ब की मकाफत हैं, तेरा लिबास भी रहता है अब शिकन के बगैर। ये हिजरतें भी किसी कुर्ब की मकाफत हैं, तेरा लिबास भी रहता है अब शिकन के बगैर। उसे घटाओं के रंगों को खुद में भरना था, उसे घटाओं के रंगों को खुद में भरना था, मुझे तो सांस भी आती नहीं घुटन के बगैर। उसे घटाओं के रंगों को खुद में भरना था, मुझे तो सांस भी आती नहीं घुटन के बगैर। सुकून जी को नहीं आरज़ो बदन के सिवा, सुकून जी को नहीं आरज़ो बदन के सिवा, फरेबे दिल है सभी रूह की थकन के बगैर। सुकून जी को नहीं आरज़ो बदन के सिवा, फरेब दिल है सभी रूह की थकन के बगैर। वफा के धागे की गिरहें उलझ गईं जासिर, वफा के धागे की गिरहें उलझ गईं जासिर, कमीजें कितनी पड़ी हैं किसी बटन के बगैर। वफा के धागे की गिरहें उलझ गई जासिर, कमीजें कितनी पड़ी हैं किसी बटन के बगैर। तेरा ख्याल मगर है अकेलेपन के बगैर, दुखों से खुल के मिला हूँ किसी दुखन के बगैर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जा रहे हो सर, खुदा हाफिज़।
जी सॉरी जी हम जा रहे हैं, तो बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो इन्होंने दिल पे ऐसे हमला कर दिया ना, तो जाते हुए आपको कह रहा हूं मैं, सावण माह दे काले बदलो, सावण माह दे काले बदलो, रखो कोल फुआरा नू, सावण माह दे काले बदलो, रखो कोल फुआरा नू, जिदी चोली फोली कोई नहीं, वो की करे बहारा नू। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। और अब बिला ताखीर में गुजारिश करूंगा अपने बहुत ही मोहतरम जनाब कफील अहमद साहब से। कफील भाई हमारे साथ बहुत हमेशा शरीक रहते हैं और आज भी बहुत दूर से तशरीफ लाए। मैं बहुत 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 शुक्रगुजार हूँ आपका कि आप तशरीफ लाए हमेशा की तरह हमारी सरपरस्ती की। जनाब कफील अहमद साहब, बहुत शुक्रिया शेख भाई आपकी इजाजत से। मसला है कि दिल को क्यों ना मेरे करार आए, दिल को क्यों ना मेरे करार आए, अपना सब कुछ दोस्त पे वार आए, अपना सब कुछ दोस्त पे वार आए। भाई पे क्या बात है, क्या बात है। दिल को क्यों ना मेरे करार आए, अपना सब कुछ दोस्त पे वार आए, जब भी गुजरे तेरी गली से, जब भी गुजरे तेरी गली से हम अपने जख्मों को खुद उभार आए, जब भी गुजरे तेरी गली से हम अपने जख्मों को खुद उभार आए, तेरे अश्कों का और क्या करते, तेरे अश्कों का और क्या करते, हो के खुद ही मगर शिकार आए, तेरे अश्कों का और क्या करते, हो के खुद ही मगर शिकार आए, कितनी अर्जा थी जिंदगी अपनी, कितनी अर्जा थी जिंदगी अपनी, जैसे तैसे इसे गुजार आए, कितनी अर्जा थी जिंदगी अपनी, जैसे तैसे इसे गुजार आए, इश्क सच्चा हो या मजाजी, इश्क सच्चा हो या मजाजी हो, मरहले भी मगर हजार आए, इश्क सच्चा हो या मजाजी हो, मरहले भी मगर हजार आए, शिकवे रंज गम करें किससे, शिकवे रंज गम करें किससे, जब भी आए वो अश्क भार आए। शिकवे रंज गम करें किससे, जब भी आए वो अश्क भार आए, कुछ तो ऐसा भी कीजिए हजरत, कुछ तो ऐसा भी कीजिए हजरत, सुन के हमको भी एतबार आए, क्या बात क्या बात, कुछ तो ऐसा भी कीजिए हजरत, सुन के हमको भी एतबार आए। और आखिरी शेर है के तुझसे बिछड़ू तो कैसे बिछड़ू मैं, तुझसे बिछड़ू तो कैसे बिछड़ू मैं, सामने चेहरा सौ गवार आए, सामने चेहरा सौ गवार आए, दिल को क्यों ना मेरे करार आए, अपना सब कुछ तो उस पे वार आए। वाह भाई, एक और बिल्कुल तीन तीन की हो रही है अब तो कमी है, उन्होंने पहले कह दिया क्या है, मगरब पड़ी तो फिर भक्ति बात अर्जे के जैसे ही उससे रूह का पैमान हो गया, जैसे ही उससे रूह का पैमान हो गया, फिर ताजा खुद ब खुद मेरा ईमान हो गया। क्या बात, फिर पढ़िए साहब क्या बात। जैसे ही उससे रूह का पैमान हो गया, फिर ताजा खुद ब खुद मेरा ईमान हो गया। क्या बात है, वाह। ख्वाहिश थी उसकी वो भी जिए खुद की जिंदगी, ख्वाहिश थी उसकी वो भी जिए खुद की जिंदगी, लेकिन किसी के कल पे वो कुर्बान हो गया, लेकिन किसी के कल पे वो कुर्बान। क्या गजल है भाई, और तवज्जो चाहूंगा के लिखता रहा कहानियां हर एक की वो मगर, लिखता रहा कहानियां हर एक की वो मगर, एक रोज खुद कहानी का उन्वान हो गया। वाह वाह वाह, क्या गजल है, वाह वाह। लिखता रहा कहानियां हर एक की वो मगर, एक रोज खुद कहानी का उन्वान हो गया। क्या बात, घुल मिल के रहते थे अभी कल की बात है, घुल मिल के रहते थे अभी कल की बात है, ऐसे भी क्या कि चाह का फुकदान हो गया, ऐसा भी क्या कि चाह का फुकदान हो गया। क्या बात,
घुल मिल के रहते थे अभी कल की बात है ऐसा भी क्या कि चाह का बात है। और ये एक अलमिया भी है कि ये कैसा दौर आया कि उंगली को थाम कर ये कैसा दौर आया कि उंगली को थाम कर बेटा वो चलने वाला ही अनजान हो गया बेटा वो चलने वाला ही अनजान हो गया करता रहा वो मेरी शिकायत तो जा बजा करता रहा वो मेरी शिकायत तो जा बजा अनजाने में मगर मेरी पहचान हो गया। और मकता है कि हसरत निकल गई है जो दिल से कफील के हसरत निकल गई है जो दिल से कफील के लगता है जैसे बेसरो सामान हो गया। हसरत निकल गई जो दिल से कफील के लगता है जैसे बेसरो सामान हो गया। बहुत खूब भाई बहुत उम्दा जैसे ही उससे रूह का पैमान हो गया फिर ताज़ा खुद ब खुद मेरा ईमान हो गया। बड़ी नवाज़िश शुक्रिया बहुत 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 शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे जनाब कफील अहमद साहब अपना बहुत खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे और अब मैं गुजारिश करूंगा अपने एक और बहुत ही मोहतरम और मेहरबान जिनके कितात आप फेसबुक पर सुनते हैं मिजाम में बहुत खूबसूरत कहते हैं अभी हाल ही में पाकिस्तान गए और पाकिस्तान में भी इनके लिए बड़ी पसीदाई हुई बेशुमार प्रोग्राम उनके लिए हुए अभी तशरीफ लाए हैं। मैं गुजारिश करूंगा जनाब सलमान अथर से वो तशरीफ लाए और अपना कलाम पेश जनाब सलमान अथर السلام علیکم مہمان علی گرامی آپ کی تشریف آنے کا شکریہ اور ہمارے انٹرنیشنل کونسل آف آرٹس کے روح رواں جناب عبدالحمید حمیدی صاحب کا شکر گزار ہوں اور کاروان شعر و سخن کے دولت کدے پر ہم بیٹھے ہیں ان کا بھی بہت بہت شکریہ صحیح یار भाई हम दोनों को एक ही समझते हैं दोनों में कोई फर्क नहीं है तो कल 14 अगस्त है उस हवाले से दो तीन कतार सुन लीजिए उसके बाद दिल तो बहुत चाहता है कि कोई अच्छी खबर सुना हो आप कोई अच्छी बात हो लेकिन अफसोस है कि ज्यादा नहीं कहूँगा जो कुछ अर्ज किया है ये चार मिसरे हैं जनाब इस सदर की इजाजत से मेरा साहिबा चाहिए तो नहीं कि मुझसे पहले पढ़े लेकिन मजबूरी है आप सदर हैं इरशाद अर्ज किया है कि कौम 14 अगस्त की खुशियां कौम 14 अगस्त की खुशियां ला महाला मनाएगी लेकिन कौम 14 अगस्त की खुशियां ला महाला मनाएगी लेकिन जख्म खुर्दा वतन की मिट्टी का जख्म खुर्दा वतन की मिट्टी का जश्न सेहत रचाएगी किस दिन जश्न सेहत रचाएगी किस दिन जश्न सेहत रचाएगी किस दिन। और ये चार मिसरे और सुनिए कि मनाओ हर बरस खुलकर नशाते यौम आजादी मनाओ हर बरस खुलकर नशाते यौम आजादी मगर ये खुद फरामोशी के आखिर सिलसिले कब तक मनाओ हर बरस खुलकर नशाते यौम आजादी मगर ये खुद फरामोशी के आखिर सिलसिले कब तक असीराने तलब अब भी तुम्हें दुनिया समझती है पड़ी हैं बेड़ियां हिरसो हवस की पाँव में जब तक अफसोस कुछ नहीं होता मैं ये कहते हुए सब लिखूं क्या करूं। और इसी के साथ एक ताजा किताब भी था वो मैं आ गया मेरे सामने आ गया मैं अर्ज करता चलूं कहा था कि अफलास खौफ
दहशत व गुरबत के हम रकार। अफलास खौफ दहशत व गुरबत के हम रकाब है कारवान बहदत मिलत जो नामुराद। 14 अगस्त कैसे मनाएं तुम ही कहो, मंजिल है अब भी दूर 75 बरस के बाद। अफलास खौफ दहशत व गुरबत के हम रकाब है कारवान बहदत मिलत जो ना मुराद। 14 अगस्त कैसे मनाएं तुम ही कहो, मंजिल है अब भी दूर 75 बरस के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी समातों का। ये गजल अगर आपकी इजाजत है तो शायद मैं कहूँगा कि शायद थोड़ी नई सी है, अभी तक मैंने कहीं पढ़ी नहीं है। शायद उनके मुनीब भाई के नक्शे कदम पे चलना शुरू कर दिया है, हमेशा नई गजल सुनाते हैं। मुनीब भाई है, मुनीब भाई है, हमेशा नई गजल कितने सालों से। यही तो है जिसको ढूंढ रहे हैं। अर्ज किया है, लकीर दुख की थी, लकीर दुख की थी चेहरे पगो सजाते क्या। लकीर दुख की थी चेहरे पगो सजाते क्या, ये नौए कल्ब जमाने को हम दिखाते क्या। क्या बात है। लकीर दुख की थी चेहरे पगो सजाते क्या, ये नौए कल्ब जमाने को हम दिखाते क्या। शेर सुनिए कि उसे भी हमसे मोहब्बत जुनून की हद तक थी। उसे भी हमसे मोहब्बत जुनून की हद तक थी, जो जानते थे वही बात आजमाते क्या। वाह वाह वाह। शुक्रिया। उसे भी हमसे मोहब्बत जुनून की हद तक थी, जुनून की हद तक थी, वाह वाह वाह, जो जानते थे वही बात आजमाते क्या। और तलब किसी की अगर दिल से पूछ ही लेते, तलब किसी की अगर दिल से पूछ ही लेते, फिर उसके बाद नजर खुद से हम चुराते क्या। शुक्रिया। तलब किसी की अगर दिल से पूछ ही लेते, फिर उसके बाद नजर खुद से हम चुराते क्या। ये शेर सुनिए कि गुज़श्ता उम्र के बादों का दम गनीमत है, गुज़श्ता उम्र के बादों का दम गनीमत है, नए सिरे से किसी कौल को निभाते क्या। नए सिरे से किसी कौल, गुज़श्ता उम्र के बादों का दम गनीमत है, नए सिरे से किसी कौल को निभाते क्या। और सफर कठिन है, तवक्को न और रख हमसे, सफर कठिन है, तवक्को न और रख हमसे, कि आप अपनी ही मंजिल को ढूंढ लाते क्या। शुक्रिया। सफर कठिन है, तवक्को न और रख हमसे, कि आप अपनी ही मंजिल को ढूंढ लाते क्या। ये शेर सुनिए कि लबों पर आह लरजने से ही समझ लेते, लबों पर आह लरजने से ही समझ लेते, तुम्हारा नाम ही लेकर तुम्हें बुलाते क्या। लबों पर आह लरजने से ही समझ लेते, तुम्हारा नाम ही लेकर तुम्हें बुलाते क्या, तुम्हारा नाम ही लेकर तुम्हें बुलाते क्या। सर मुख्तार है कि जो इसके बाद बगावत सी जागती दिल में, जो इसके बाद बगावत सी जागती दिल में,
तुम्हारे दर्द को अपना खुदा बनाते क्या। जो इसके बाद बगावत सी जागती दिल में, तुम्हारे दर्द को अपना खुदा बनाते क्या। पता सुन लीजिए, कहाँ का नाज, कहाँ की अदा, कहाँ का गुरू। कहाँ का नाज, कहाँ की अदा, कहाँ का गुरूर। गुबार कल्ब है हर बार ये जताते क्या। कहाँ का नाज, कहाँ की अदा, कहाँ का गुरूर। गुबार कल्ब है हर बार ये जताते क्या। लकीर दुख की थी चेहरे पर वो सजाते क्या। ये नौए कल्ब जमाने को हम दिखाते क्या। अगर आपकी इजाजत हो तो एक छोटे छोटे कितारते तो वो तो इस जुमर में नहीं आते। नहीं, वो नहीं आते। गजल जो है अलग चीज जी। अच्छा, मजाइया सुनना चाहेंगे। मजाक के मूड में तो नहीं है लेकिन आपके लिए। नहीं चलिए। अच्छा, ये इसमें ये समझ लें कि ये एक तरह की कॉकटेल है। ये जो गजल है इसमें थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा माहौल जो है ना, थोड़ा सा संजीदा भी और मजाया मजा भी ऐसी है। असल में गजल मुसलसल आप कह सकते हैं। इजाजत है सुनिए। शुरू के दो अशआर तो तमीज में निकल जाते हैं, उसके बाद गजल शुरू होती है। मेरे चेहरे पर हैरानी मिलेगी, मेरे चेहरे पर हैरानी मिलेगी, तरद्दुद और परेशानी मिलेगी। मेरे चेहरे पर हैरानी मिलेगी, तरद्दुद और परेशानी मिलेगी, मगर इसके अलावा साथ ही साथ, मगर इसके अलावा साथ ही साथ तबीयत में भी जौलानी मिलेगी। वाह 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 वाह, क्या बात है भाई। मेरे चेहरे पर हैरानी मिलेगी, तरद्दुद और परेशानी मिलेगी, मगर इसके अलावा साथ ही साथ तबीयत में भी जौलानी मिलेगी। और मैं शायर हूँ हमीदी भाई, मैं शायर हूँ मगर इंसान भी हूँ। मैं शायर हूँ मगर इंसान भी हूँ, सो मुझ में खुए इंसानी मिलेगी। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, शुक्रिया, बहुत अच्छा। मैं शायर हूँ मगर इंसान भी हूँ, सो मुझ में खुए इंसानी मिलेगी। और बात यहाँ से अब शुरू होती है कि दिली जज्बात का आलम ना पूछो, दिली जज्बात का आलम न पूछो, समंदर जैसी तुगियानी मिलेगी। दिली जज्बात का आलम न पूछो, समंदर जैसी तुगियानी मिलेगी। और ये शेर सुनिए कि करूं मैं अकदसानी भी तो क्यों करूं। वाह वाह, जो बांधी थी शरारत पे है मायल। करूं मैं अकदसानी भी तो क्यों कर, करूं मैं अकदसानी भी तो क्यों कर, कोई दादी कोई नानी मिलेगी। करूं मैं लीजिए भाई आपके लिए खास आपके फरमाइश के लिए। करूं मैं कोई दादी कोई, करूं मैं अकदसानी भी तो क्यों कर, कोई दादी कोई नानी मिलेगी। और गले जो पड़ गई गोरी या काली, गले जो पड़ गई गोरी या काली, लबादा ओढ़े उरियानी मिलेगी। गले जो पड़ गई, शुक्रिया, गले जो पड़ गई गोरी या काली, बराबर में सबक नहीं है ना, लबादा ओढ़े उड़ियानी मिलेगी। और ये शेर सुने के नहीं ये काम उजलत के वगर ना, नहीं ये काम उजलत के वगर ना, जनानी बन के मर्दानी मिलेगी।
वो कहते हैं यू आस्क फॉर इट, नहीं ये काम, नहीं ये काम उजलत के वगरना, जनानी बन के मर्दानी मिलेगी और न फिक्र ये फर्द मालूमात होगी, सरे मखता है, न फिक्र ये फर्द मालूमात होगी जो सूरत जानी पहचानी मिलेगी, न फिक्र ये फर्द मालूमात होगी जो सूरत जानी पहचानी मिलेगी। और ये शेर आप सब दोस्तों के लिए मखता, कि ये कार्य खैर छोड़ा दोस्तों पर, ये कार्य खैर, ये कार्य खैर छोड़ा दोस्तों पर जिन्हें बदले में बिरयानी मिलेगी। ये भाई आपकी तरफ इशारा है। ये कार्य खैर छोड़ा दोस्तों, छोड़ा दोस्तों पर जिन्हें बदले में बिरयानी मिलेगी। बात तो भाई, मेरे चेहरे पर हैरानी मिलेगी। क्या बात, क्या तरद्दुद और परेशानी। माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आप, जबरदस्त, नवाज़िश, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमारे जनाब सलमान अख्तर साहब अपना बहुत खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे, इनको मजा में कहते हैं, लेकिन इस वक्त उन्होंने इख्तिसार से काम लिया। और अब मैं बिला ताखीर गुजारिश करूंगा अपनी बहुत ही मोहतरम मोहतरमा दरख्शां सिद्दीकी साहबा से, जिनके तीन शेरी मजमूए अब तक आ चुके हैं और बेशुमार मुशायरे पढ़े हैं, बहुत खूबसूरत लबिला जी की शायरा हैं। हमारी दरख्वास्त पर तशरीफ लाई हैं, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, और मुल्तमिस हूँ मोहतरमा दरख्शां सिद्दीकी साहबा से कि वो तशरीफ लाएँ और अपना कलाम पेश करें। बहुत बहुत शुक्रिया सर्विस की तरह से गजल पेश करती हूँ। मौसम है गुल में जब सवरती हूँ, मौसम है गुल में जब सवरती हूँ, गुल की मानिंद मैं निखरती हूँ। बहुत शुक्रिया। मौसम है गुल में जब सवरती हूँ, गुल की मानिंद मैं निखरती हूँ, मैं जो तूफान में उतरती हूँ, मैं जो तूफान में उतरती हूँ, डूब कर भी तो मैं उभरती हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं जो तूफान में उतरती हूँ, मैं जो तूफान में उतरती हूँ, डूब कर भी तो मैं उभरती हूँ। शेर है, गोशाए दिल में बस गया है कोई, गोशाए दिल में बस गया है कोई, अपनी उल्फत पे नाज करती हूँ। बहुत शुक्रिया। गोशाए दिल में बस गया है कोई, गोशाए दिल में बस गया है कोई, अपनी उल्फत पे नाज करती हूँ। और शेर अर्ज करती हूँ, जिंदगी मेरी मुस्तार सही, जिंदगी मेरी मुस्तार सही, जीस्त में अपने रंग भरती हूँ। शुक्रिया। जिंदगी मेरी मुस्तार सही, जिंदगी मेरी मुस्तार सही, जीस्त में अपनी रंग भरती हूँ। बहुत शुक्रिया। बांट लेती हूँ दूसरों के गम, बांट लेती हूँ दूसरों के गम, जिंदगी से जो प्यार करती हूँ। बहुत शुक्रिया। बांट लेती हूँ दूसरों के गम, जिंदगी से जो प्यार करती हूँ। शेरत है, जाने कैसी, जाने ये कैसी जस्तजू है मुझे, जाने ये कैसी जस्तजू है मुझे, हाय किस दौर से गुजरती हूँ। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जाने ये कैसी जस्तजू है मुझे, जाने ये कैसी जस्तजू है मुझे, हाय किस दौर से गुजरती हूँ। पेश है दरख्शां ये जिंदगी अपनी, है दरख्शां ये जिंदगी अपनी, दिल की दौलत जो दान करती हूँ। है दरख्शां ये जिंदगी अपनी, दिल की दौलत जो दान करती हूँ। इतने गहरे मजामीन, इतनी सादगी से बयान करती हैं, कमाल करती हैं, मैं हैरान होता हूँ इनकी शायरी पर। बहुत शुक्रिया। हाँ लगता है, लगता है सही है।
एक गजल पेश कर देती हूँ आपकी जात से। तुझसे हम कितना प्यार करते हैं, तुझसे हम कितना प्यार करते हैं, कब भला ये शुमार करते हैं। ये तो गलती है। तुझसे हम कितना प्यार करते हैं, तुझसे हम कितना प्यार करते हैं, कब भला ये शुमार करते हैं। देखते हैं जो इसमें अक्स तेरा, देखते हैं जो इसमें अक्स तेरा, आईने से भी प्यार करते हैं। देखते हैं जो इसमें अक्स तेरा, देखते हैं जो इसमें अक्स तेरा, आईने से भी प्यार करते हैं। शिमला से हमारे हम वो आशिक हैं कच्चे मटके पर, हम वो आशिक हैं कच्चे मटके पर, इश्क दरिया को पार करते देखकर संत हम हवा की भी, देखकर संत हम हवा की भी, रास्ता इख्तियार करते हैं। देखकर संत हम हवा की भी, देखकर संत हम हवा की भी, रास्ता इख्तियार करते हैं। देखिए, जब भी उनकी निगाह उठती है, जब भी उनकी निगाह उठती है, शोख नजरों से वार करते हैं। मला कह रही जब भी उनकी निगाह उठती है, जब भी उनकी निगाह उठती है, शोक नजरों से वार करते हैं। उनका वादा वफा नहीं होता, उनका वादा वफा नहीं होता, वो जो वादे हजार करते हैं। बहुत शुक्रिया। उनका वादा वफा नहीं होता, उनका वादा वफा नहीं होता, वो जो वादे हजार करते हैं। ऐ दरख्शां जो हमने लिखा है, ऐ दरख्शां जो हमने लिखा है, शायरी में शुमार करते हैं। ऐ दरख्शां जो हमने लिखा है, ऐ दरख्शां जो हमने लिखा है, शायरी में शुमार करते हैं। तुझसे हम कितना प्यार करते हैं, तुझसे हम कितना प्यार करते हैं, कब भला ये शुमार करते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। बहुत शुक्रिया मोहतरमा दरख्शां सिद्दीकी साहिबा, बहुत सीनियर शायर हैं हमारे यहाँ कनाडा की, हमारी दरख्वास्त पर तशरीफ लाई, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। अदील सिद्दीकी साहब उनके हस्बैंड साथ में हैं, मैं आपका भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप उनको लेकर आए, और हर जगह हम जब भी जहाँ भी हमने बुलाया है वहाँ ये लोग आते हैं हमेशा, ऑनलाइन मुशायरों में भी और वैसे भी। मैं बहुत शुक्रगुजार जी, ज़रूर अदील भाई ज़रूर पढ़े आप। और अब आखिर में वो वक्त आ ही गया जिसका हम सबको इंतज़ार था, हमारे इसकी आज की इस तकरीब की जो मेहमान खसूसी हैं हमारी बहुत ही मोहतरमा डॉक्टर हिना अमरीन तारिक साहिबा, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ लाई हैं। और इनके अभी जो शेरी मजमू आया, जिस तरह मैंने बताया कि उजाले बांट देना तुम, इसकी कराची में बहुत अच्छी तकरीब रुनुमाई आर्ट्स काउंसिल में हुई, क्योंकि ये आर्ट्स काउंसिल में और इस तकरीब के बाद ही मेरे ख्याल से इनको बहुत सारी जिम्मेदारियाँ आर्ट्स काउंसिल की तरफ से दे दी गई हैं और अब वहाँ बहुत फाल है। मैं गुजारिश करूंगा मोहतरमा डॉक्टर हिना अमरीन तारिक साहबा से कि अपना अपना खूबसूरत कलाम भी पेश करें और कुछ गुफ्तगू करना चाहें तो वो भी जरूर करें। अमूमन महफिल में जब कोई मर्द होते हैं मेहमान खुसूसी, तो
दुल्हन कहेंगे सबसे पहले तो मैं शोएब नासिर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने यहाँ इतनी मोहब्बत से बुलाया और इतनी इज्जत दी और इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स की प्लेटफॉर्म से मुशायरा मुनाकिद किया और इसके लिए मुझे मेहमान खुसूसी। अहम बात यह है कि इस लेवल पे पढ़ना, इस मकाम पे पढ़ना, अपने कई सीनियर्स के बाद पढ़ना मेरे लिए यकीनन किसी भी एजाज से कम नहीं है, जिसके लिए मैं आप सबकी शुक्रगुजार हूँ और आप सब यहाँ आज मौजूद हैं उसके लिए भी मैं आप सबकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मुझे सुनने का आप लोग शर्फ हासिल करेंगे। अब मुझे ये एजाज हासिल होगा कि मैं आप सबके सामने अपना कलाम रख सकूं। तो बहुत शुक्रिया। जरा मैं संजीदा माहौल खत्म करना चाह रही हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं किताब ही की एक गजल से आप सबको अपने कलाम से जोड़ती हूँ। खुलूसे दिल का हसीन लबादा तो रोशन है, खुलूसे दिल का हसीन लबादा तो रोशन ही है कि जिंदगी का, कि जिंदगी का यकीन सादा तो रोशन है। खुलूसे दिल का हसीन लबादा तो रोशन ही है कि जिंदगी का यकीन सादा तो रोशन ही है। और मुसाफतों में जो मंजिलों की नवीद ठहरा, मुसाफतों में जो मंजिलों की नवीद ठहरा, वो एक रास्ता करें कुशादा तो रोशन। मुसाफतों में जो मंजिलों की नवीद ठहरा, वो एक रास्ता करें कुशादा तो रोशनी है। और नजर नजर में कहीं उजाला कहीं अंधेरा, नजर नजर में कहीं उजाला कहीं अंधेरा, कहीं मगर हौसला ज्यादा तो रोशनी है, कहीं मगर हौसला ज्यादा तो रोशनी है। और सितम जरीफी का हर बहाना ही मोतबर था, सितम जरीफी का हर बहाना ही मोतबर था, करम करें वो बदल के ज्यादा तो रोशनी है, करम करें वो बदल के ज्यादा तो रोशनी है। और कभी हथेली पे राज़े दिल भी हिना से लिखना, कभी हथेली पे राज़े दिल भी हिना से लिखना, मोहब्बतों का यही इरादा तो रोशन है, मोहब्बतों का यही इरादा तो रोशन। कभी हथेली पे राज़े दिल भी हिना से लिखना, मोहब्बतों का यही इरादा तो रोशन। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और अब मैं भी एक जसारत करती हूँ, तीन चार तो आनी चाहिए ना ताज़ा गजल की। ये पहली बार किसी जगह पढ़ रही हूँ, तो आप सबकी खूबसूरत समातों की नजर साहिब सदर की इजाजत से। दूर करके मुझी से कनारा मेरा, दूर करके मुझी से कनारा मेरा, महवे तख्लीक है जहन सारा मेरा, महवे तख्लीक है जहन सारा मेरा। और ये भी नासा ने जो तस्वीरें रिलीज की थी तो उसके लिए एक शेर, हमारे सब शोरा कह रहे थे तो मैंने भी कोशिश की। जब से देखी फलक पर नई कहकशां, जब से देखी फलक पर नई कहकशां, अब कहां इस जमी पर गुजारा मेरा। जब से देखी फलक पर नई कहकशां, अब कहां इस जमी पर गुजारा मेरा। और तू अधूरा सा मुझको नहीं चाहिए, तू अधूरा सा मुझको नहीं चाहिए, हो मुकम्मल मेरा और सारा मेरा। तू अधूरा सा मुझको नहीं चाहिए, वो मुकम्मल मेरा और सारा मेरा। और खामोशी में भी उसकी अजब कैफ है, खामोशी में भी उसकी अजब कैफ है, देखते देखते दिल ये हारा मेरा। खामोशी में भी उसकी अजब कैफ है, देखते देखते दिल ये हारा मेरा। और माँ को भूल नहीं सकते। मेरी माँ ने सहे दुख अकेले मगर, मेरी माँ ने सहे दुख अकेले मगर, मेरे हर दुख में वो है सहारा मेरा। मेरी माँ ने सहे दुख अकेले मगर, मेरे हर दुख में वो है सहारा मेरा। और मुझको रब से नहीं और कुछ चाहिए,
मुझको रब से नहीं और कुछ चाहिए, एक रिश्ता बहुत है तुम्हारा मेरा। मुझको रब से नहीं और कुछ चाहिए, एक रिश्ता बहुत है तुम्हारा मेरा। और एक और गजल के चंद अशआर ये भी किताब के बाद की है। किताब की जो जो कलाम है वो तो आप लोग पढ़ ही लेंगे। होते तो रहे दिल पे कई बार लगातार, शिव साहब, होते तो रहे दिल पे कई बार लगातार, हम करते रहे इश्क से इनकार लगातार। होते तो रहे दिल पे कई बार लगातार, हम करते रहे इश्क से इनकार लगातार। और तुम दिल के मकी हो ये बता दी है तुम्हें बात, तुम दिल के मकी हो ये बता दी है तुम्हें बात, सोचों पे भी काबिज हो लगातार लगातार, सोचों पे भी काबिज हो लगातार लगातार। और कंगन हो के चूड़ी हो मेरी बाली के झुमका, कंगन हो के चूड़ी हो मेरी बाली के झुमका, करते हैं तेरे नाम की झनकार लगातार, करते हैं तेरे नाम की झनकार लगातार। आदाब। और हिजरत की मुसाफत में खुशी भी है थकन भी, हिजरत की मुसाफत में खुशी भी है थकन भी, चाहे ये सफर कितना हो दुश्वार लगातार, चाहे ये सफर कितना हो दुश्वार लगातार। और इस शहर का एक शख्स मेरे दिल में बसा है, इस शहर का एक शख्स मेरे दिल में बसा है, इस शहर से रहता है सरोकार लगातार, इस शहर का एक शख्स मेरे दिल में बसा है, इस शहर से रहता है सरोकार लगातार। और होते तो रहे दिल पे कई बार लगातार, हम करते रहे इश्क से इनकार लगातार। और मेरे ख्याल से एक नज्म पेश कर दूं, फिर इजाजत चाहती हूँ। इस नज्म का उन्वान है यकीन, और ये मैंने अपनी बेटियों को डेडिकेट की थी जब लिखी थी। तो ये मेरे आंगन की सब बहारें, ये मेरे आंगन की सब बहारें, सभी नजारे ये रंग सारे ये फूल सारे, ये मेरे आंगन की सब बहारें, ये रंग सारे ये फूल सारे, सभी नजारे यूं मुझसे नजरें चुरा रहे हैं, यूं मुझसे नजरें चुरा रहे हैं, कि जैसे मुझको गई रुतों की कोई कहानी सुना रहे हैं, कि जैसे मुझको गई रुतों की कोई कहानी सुना रहे हैं, कि सहने दिल के हसीन आंगन की बेसबाती कहाँ थमी है, कि सहने दिल के हसीन आंगन की बेसबाती कहाँ थमी है। हवा भी तेवर बदल रही है, हवा भी तेवर बदल रही है, गली के कोने पे ढलता सूरज ये कह रहा है, गली के कोने पे ढलता सूरज ये कह रहा है, मैं ढल के फिर से उभर रहा हूँ। खिजा रुतों की उदास शामें मेरी तमाजत से जी उठी हैं, खिजा रुतों की उदास शामें मेरी तमाजत से जी उठी हैं, अजल से अब तक यही हुआ है, अजल से अब तक यही हुआ है, हवा को मुझसे मोहब्बतों का यकीन मिला है, हवा को मुझसे मोहब्बतों का यकीन मिला है, जो आज तुम तक पहुंच गया है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आइए शेर साहब, तो एक और सुना दीजिए, तो चांस चल मिलना चाहिए ना, मौका मिला एक दाग भी। चलिए मैं आपको एक गजल के चंद अशआर जब तक शेर साहब आए। यहाँ बिन मौसमों की बारिशों का सिलसिला है, यहाँ बिन मौसमों की बारिशों का सिलसिला है, नमू की मुंतजिर कुछ कोंपलों का सिलसिला है, नमू की मुंतजिर कुछ कोंपलों का सिलसिला है। और फलक से जो भी उतरे क्या गिला उसका कि यूं भी, फलक से जो भी उतरे क्या गिला उसका कि यूं भी, जमीन पर सांस लेती ख्वाहिशों का सिलसिला है, जमीन पर सांस लेती ख्वाहिशों का सिलसिला है। और जुनून इश्क के रास्ते में है एक ऐसा दरिया, जुनून अभी दरक्षा साहिबा ने
जुनून इश्क और दरिया का जिक्र किया तो वही मजमून बांधने की कोशिश की है। जुनून इश्क के रास्ते में है एक ऐसा दरिया जहाँ पर तैरते टूटे घड़ों का सिलसिला है, जहाँ पर तैरते टूटे घड़ों का सिलसिला है। बहुत शुक्रिया। और ये हिजरत रास आती है परिंदों को जब ही तो, ये हिजरत रास आती है परिंदों को जब ही तो, बहुत ही दूर तक उन टोलियों का सिलसिला है, बहुत ही दूर तक उन टोलियों का सिलसिला है। और शिकस्ता ख्वाब अपने एक जानिब रख दिए अब, शिकस्ता ख्वाब अपने एक जानिब रख दिए अब, मुझे दर पेश इन वीरानियों का सिलसिला है, मुझे दर पेश इन वीरानियों का सिलसिला है। और कहीं पर तीरगी फैली हुई है आसमां तक, कहीं पर तीरगी फैली हुई है आसमां तक, कहीं पर रोशनी के दायरों का सिलसिला है, कहीं पर रोशनी के दायरों का सिलसिला है। और मोहब्बत का यकी जब से हवाओं ने दिलाया, मोहब्बत का यकी जब से हवाओं ने दिलाया, गुलाबी गुनगुनाती खुशबुओं का सिलसिला है। मोहब्बत का यकी जब से हवाओं ने दिलाया, गुलाबी गुनगुनाती खुशबुओं का सिलसिला है। बहुत शुक्रिया। हकीकत से किनारा करके देखा, हकीकत से किनारा करके देखा, खसारे पर खसारा करके देखा, खसारे पर खसारा करके देखा। और जहां सरसब्ज मौसम रक्स में थे, जहां सरसब्ज मौसम रक्स में थे, वहीं दिल को तुम्हारा करके देखा, वहीं दिल को तुम्हारा करके देखा। बहुत शुक्रिया। और शफक रंगों सजी है शाम जब भी, शपक रंगों सजी है शाम जब भी, उदासी को सहारा करके देखा, शपक रंगों सजी है शाम जब भी, उदासी को सहारा करके देखा। और चमकते हैं बहुत यादों के जुगनू, चमकते हैं बहुत यादों के जुगनू, यूं ही हमने गुजारा करके देखा। चमकते हैं बहुत यादों के जुगनू, यूं ही हमने गुजारा करके देखा। और बहुत गहरा हिना का रंग मैंने, बहुत गहरा हिना का रंग मैंने, तुम्हारे नाम सारा करके देखा, बहुत गहरा हिना का रंग मैंने, तुम्हारे नाम सारा करके देखा। और कोई आदाब होते हैं मोहब्बत के जरा समझो, कोई आदाब होते हैं मोहब्बत के जरा समझो, इसे तुम फुर्सतों की बेकरारी मत समझ लेना। कोई आदाब होते हैं मोहब्बत के जरा समझो, इसे तुम फुर्सतों की बेकरारी मत समझ लेना। और कहानी को मुकम्मल आदमी दरकार होता है, कहानी को मुकम्मल आदमी दरकार होता है, किसी किस्से को खुद उसका लिखारी मत समझ लेना, किसी किस्से को खुद उसका लिखारी मत समझ लेना। बहुत शुक्रिया। कहानी को मुकम्मल आदमी दरकार होता है, किसी किस्से को खुद उसका लिखारी मत समझ लेना। और मेरे लिखने पे पाबंदी यकीनन लगने वाली है। शेर नासिर साहब, मैंने इतना सुना है कि अब ये शेर कहना पड़ रहा है, मेरे लिखने पे पाबंदी यकीनन लगने वाली है, मगर मुझ पर है कोई खौफ तारी मत समझ लेना। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया साहब। कितना टाइम है हमारे पास? बस नहीं, आप साहिब खाना है, जितना टाइम हो। खुशबू भरे हिसार में कुर्बत की हद में थी, खुशबू भरे हिसार में कुर्बत की हद में थी, कुछ इस तरह मैं उसकी मोहब्बत के मद में थी, खुशबू भरे हिसार में कुर्बत की हद में थी,
कुछ इस तरह मैं उसकी मोहब्बत के मद में थी और खामोशियों का शोर भी कुछ हद से बढ़ गया, खामोशियों का शोर भी कुछ हद से बढ़ गया, इस आलम में जुनून में भी मैं अपने कद में थी। खामोशियों का शोर भी कुछ हद से बढ़ गया, इस आलम में जुनून में भी मैं अपने कद में थी, और मेरा कलम कहानी में सब सच ही लिख गया, मेरा कलम कहानी में सब सच ही लिख गया, बस्ती मेरी तभी तो बगावत की जद में थी, बस्ती मेरी तभी तो बगावत की जद में थी, अब मैं हथेलियों पे रचा कर हिना का रंग, अब मैं हथेलियों पे रचा कर हिना का रंग, फिर मांगने लगी वो दुआ भी जो रत में थी, अब मैं हथेलियों पे रचा कर हिना का रंग, फिर मांगने लगी वो दुआ भी जो रत में थी। बहुत शुक्रिया आप सबकी समातों का, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हिना अमरीन तारिक साहबा, जिनके एजाज में आज ही हमने एक छोटी सी महफिल सजाई थी। वह अपना बहुत खूबसूरत कलाम पेश कर रही थी और ये हकीकत है कि अगर हम वक्त पर इस प्रोग्राम को शुरू कर देते तो हमें और ज्यादा सुनने का मौका मिलता, लेकिन बस थोड़ी सी ताखीर होगी। बहरहाल फिर ये जब तशरीफ लाएंगी यहाँ कनाडा, जब भी आएंगी तो इंशाल्लाह इनके एजाज में फिर कोई प्रोग्राम रखेंगे, फिर इन्हें खुलकर सुनेंगे। और अब मैं गुजारिश करूँगा अपने आज की इस शेरी नशस्त के सदर, कनाडा के बहुत मारूफ शायर, दुनिया में मेरे ख्याल से बेशुमार मुल्कों में मुशायरे पढ़ चुके हैं, उर्दू में अंग्रेज़ी में 30 से ज़ायद कुतुब इनकी माशाल्लाह आ चुकी हैं, बहुत सीनियर शायर हैं, बहुत खूबसूरत लबोलाजे में शेर कहते हैं। मैं गुजारिश करूँगा आपकी आज की इस तकरीब के सदर मोहतरम खालिद रऊफ कुरैशी साहब से कि वो अपना कलाम पेश करें। मोहतरम खालिद रऊफ कुरैशी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो शोएब साहब को उनका शुक्रिया भी और मुबारक भी इतनी अच्छी महफिल इनेकाद करने, और फिर हिना अमरीन तारिक साहिबा डॉक्टर साहिबा हैं, इनको मुबारकबाद इनकी नई किताब पे, और आप सब हाजरीन का बहुत शुक्रिया कि आप लोग आए, उन्होंने आपको कलाम भी सुनाया और सुना भी कुछ लोगों ने। मैं ये दो वजने कोशिश करता हूँ पेश करने की, आपसे इजाज़त लेते हैं। मैं कुदरत खिताब की नुदरत में कह गया, मैं कुदरत खिताब की नुदरत में कह गया, जो कह गया हूँ बा खुदा उजलत में कह गया, मैं कुदरत खिताब की नुदरत में कह गया, हाँ बिल्कुल, जो कह गया हूँ बा खुदा उजलत में कह गया, कुछ तेरे ख्याल की कुर्बत में कह गया, कुछ तेरे ख्याल की कुर्बत में कह गया, बाकी जो था वो जब्त की शिद्दत में कह गया, क्या कहने हैं, वाह वाह, कुछ तेरे ख्याल की कुर्बत में कह गया और बाकी जो था वो जब्त की शिद्दत में कह गया, और जो कह गया कुछ कह गया, कुछ कह के खुद कलाम पे नादिम हुआ भी, कुछ कह के खुद कलाम पे नादिम हुआ भी हूँ, लेकिन कभी बयान की आदत में कह गया, लेकिन कभी बयान की आदत में कह गया, और दम भर की जिंदगी में तो गिनती के सांस थे, दम भर की जिंदगी में तो गिनती के सांस थे, लम्हों के दरमियान की मोहलत में कह गया, दम भर की जिंदगी में तो गिनती के सांस थे और लम्हों के दरमियान की मोहलत में कह गया, और महफिल में उनके सामने कहना हुआ हराम, महफिल में उनके सामने कहना हुआ हराम, दिल में छुपी जो बात थी खिलवत में कह गया, दिल में छुपी जो बात थी खिलवत में कह गया, और सागर छलक रहे थे इशारे थे मौज थी, सागर छलक रहे थे इशारे थे मौज थी, जो कह गया मैं वज्द की हालत में कह गया, जो कह गया मैं वज्द की हालत में कह गया, और दौरे गुमां से आगे है एक मंजिले यकीन, दौरे गुमां से आगे है एक मंजिले यकीन, मंजिल की बात राह की जहमत में कह गया, मंजिल की बात राह की जहमत में कह गया, और करना नचा अजर
करना न था अगरचे जुदाई का तस्करा, करना न था अगरचे जुदाई का तस्करा, मजबूर था कि लम्हे फुरकत में कह गया। एक गजल है यहाँ, चलिए। गर्वीदा गर्वीदा तेरा हूं पर तलबगार नहीं हूं, गर्वीदा तेरा हूं पर तलबगार नहीं हूं, मैं इश्क के चुंगल में गिरफ्तार नहीं हूं। गर्वीदा तेरा हूं पर तलबगार नहीं हूं, मैं इश्क के चुंगल में गिरफ्तार नहीं हूं, और धड़कन हूं मैं गर्दिश हूं रगों पे में लहू की, धड़कन हूं मैं गर्दिश हूं लबों पे में लहू की, एक जोश हूं एहसास हूं इसरार नहीं हूं, धड़कन हूं मैं गर्दिश हूं रगों पे में लहू की, एक जोश हूं एहसास हूं इसरार नहीं हूं, और महफिल हूं ये सजना ये लुभाना मेरी फितरत, महफिल हूं ये सजना ये लुभाना मेरी फितरत, घर बार का इदराक हूं घर बार नहीं हूं, महफिल हूं ये सजना ये लुभाना मेरी फितरत, घर बार का इदराक हूं घर बार नहीं हूं, और मुझसे न लगा राह में मंजिल की उम्मीद, मुझसे न लगा राह में मंजिल की उम्मीदें, धोखा हूं जुबां का कोई इकरार नहीं हूं, धोखा हूं जुबां का कोई इकरार नहीं हूं। कल असल में एक स्पीच थी, उसमें इतना बोला कि आवाज ही बैठ, क्या पॉलिटिकल थी जी। ये है कि हस्ती मेरी आजाद है हर फिक्र गुमा से, हस्ती मेरी आजाद है हर फिक्र गुमा से, मैं सर्वत व तौकीर का मायार नहीं हूं, और उठकर कभी खिलवत में चला जाता हूं लेकिन, उठकर कभी खिलवत में चला जाता हूं लेकिन, नाराज हूं हालात से बेजार नहीं हूं, नाराज हूं हालात से बेजार नहीं हूं, और मैं कैसे गुजारूं तुझे अद्वार जुनून से, मैं कैसे गुजारूं तुझे अद्वार जुनून से, गुल हूं रहे सहरा का कोई खार नहीं, गुल हूं रहे सहरा का कोई खार नहीं हूं, और दहलीज पे सर रख के पड़ा रहता हूं दिन रात, दहलीज पे सर रख के पड़ा रहता हूं दिन रात, मैं झूठी रिवायात का पिंदार नहीं, मैं झूठी रिवायात का पिंदार नहीं हूं, और मैं यास के लम्हों में न पूछूं तेरे आंसू, मैं यास के लम्हों में न पूछूं तेरे आंसू, इस गम का मदावा सही गमखार नहीं हूं, मैं यास के आलम में न पूछूं तेरे आंसू, इस गम का मदावा सही गमखार नहीं हूं, और तस मकता हूं गजल का मैं जी, मकता हूं गजल का मैं निभाता हूं तसलसल, मकता हूँ गजल का मैं निभाता हूँ तसलसल, अफसोस मगर हासिल अशार नहीं, अफसोस मगर हासिल अशार नहीं हूँ। बहुत शुक्रिया जी, मेरा ख्याल मगरब की नमाज का भी वक्त हो रहा है तो सिलसिला बंद करना चाहिए। तो एक और तो सदारती, चलिए तो फिर सदारती लंबी हो जाएगी जी जी, आपकी इजाजत, आप लोगों की इजाजत है जी। मैं जरा देखूं इसमें है कहां सिद्धार्थी गजल, वो लाइट का कुछ इशू हो रहा है, हां कुछ हो रहा है ऐसे ही। हाँ जी, यह है कि सीने में हर एक शख्स के है वहां है तो क्या है, सीने में हर एक शख्स के है वहां है तो क्या है, दिल तेरा अगर जूद पशेमां है तो क्या है, और जी चाहता है उड़ के पहुंच जाऊं फलक तक, जी चाहता है उड़ के पहुंच जाऊं फलक तक, आयल मेरे रस्ते में ये जिंदा है तो क्या है, और तू मेरा जुनून देख मेरा जोश तलब देख, तू मेरा जुनून देख मेरा जोश तलब देख, एक दाग नमाया सर दामा है तो क्या है, एक नाव दाग नुमाया सरदामा है तो क्या है, और मंजिल न सही लज़्ज़त-ए-तकदीम है काफी,
मंजिल न सही, लज़्ज़त तकदीम है काफी, भारी मेरे कंधों पे ये सामा है। तो क्या है, भारी मेरे कंधों पे ये सामा है, तो क्या है। वो लिख अपनी कलम से, लिख अपनी कलम से तू फकत अपनी जुबान बोल, लिख अपनी कलम से तू फकत अपनी जुबान बोल, दो चार दिनों का यहां मेहमान है, तो क्या है। और कर दे जो सरेआम शिकायत न बुरा मान, कर दे जो सरेआम शिकायत न बुरा मान, दिल मेरा जवान है अभी नादा है, तो क्या है। कर दे जो शिकायत सरे आम शिकायत न बुरा मान, दिल मेरा जमा है अभी नादा है, तो क्या है। और दम भर तो तबस्सुम लिए फिरता हूँ लबों पर, दिन भर तो तबस्सुम लिए फिरता हूँ लबों पर, तूफान जरा सीने में है जहाँ है, तो क्या है। तूफान जरा सीने में है जहाँ है, तो क्या है। तू आस के सहरा में खड़ा है ये गनीमत, तू यास के सहरा में खड़ा है ये गनीमत, दामन में तेरे खार मुगीना है, तो क्या है। दामन में तेरे खार मुगीना है, तो क्या है। और जर्रा है तू गुल से तू जुदा कैसे रहेगा, जर्रा है तो गुल से तू जुदा कैसे रहेगा, पल भर के लिए मुझसे गुरेजा है, तो क्या है। पल भर के लिए मुझसे गुरेजा है, तो क्या है। और सच है कि मेरा जिस भी जिंदा था जमीन पर, आजाद हूं मैं ये पड़ा बेजा है, तो क्या है। आजाद हूं मैं ये पड़ा बेजा है, तो क्या है। बहुत शुक्रिया जी।